कैसे हो आप सब? बहुत टाइम के बाद कुछ पोस्ट कर रहा हूँ अपने चैनल पे, जो कि बहुत ही स्पेशल है मेरे लिए, क्योंकि मेरा पीसी बन के आ चुका है फाइनली। इसे आए हुए 1 डेढ़ हफ्ते से ज़्यादा हो गया है, बट वीडियो मैं अब पोस्ट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे बताना था कि ये मेरी मेहनत है, जो कि जिसके लिए मैं 2 साल से मेहनत कर रहा हूँ ताकि मैं ये पीसी बनवा सकूँ। आई एम सो हैप्पी अबाउट इट। और जैसे भी आया, बट आई फाइनली मेड इट। और ये वीडियो इसलिए भी है क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से अपने चैनल पे इनएक्टिव था, सो आई विल मेक श्योर टू पोस्ट कंसिस्टेंटली। स्क्रिप्टिंग चल रही है कई सारी वीडियोस की, बट मैं उन्हें अभी ढंग से बैठ करके लिख नहीं पा रहा हूँ। थोड़ा सा इश्यूज हैं कुछ, जो कि आई विल मेक श्योर कि मैं जल्द से जल्द वीडियोस लानी शुरू करूँ। और मैं कुछ कंपोनेंट्स हैं इसके जो मैंने इस पीसी में लगवाए हैं, वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जो प्रोसेसर मैंने इसमें लगवाया है वो है Ryzen 7 5700G ये लगवाया है। बाकी जो मदरबोर्ड है इसके साथ वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाली E550 Aorus गेमिंग मदरबोर्ड है। विदाउट वाईफाई है, बट आई मैनेज। जो पावर सप्लाई इसमें हमने लगवाया है वह कूलर मास्टर के तरफ से आने वाला 650 वॉट का पावर सप्लाई। और ग्राफिक कार्ड जो है इसमें वो मैंने यूज़ किया है RTX सीरीज़ की तरफ से आने वाला 3060 12 GB। कुछ पीसी बनवाना था आपकी। ये बैकग्राउंड नॉइस थोड़ा सा अवॉइड करिएगा। जो लिक्विड कूलिंग है वो है वो भी कूलर मास्टर की तरफ से आने वाला ये 240L कोर ARGB का लिक्विड कूलिंग है। और बाकी कैबिनेट जो है वो है ANT की तरफ से आने वाला, ANT की तरफ से मिली है। इसमें स्पेस भी काफ़ी अच्छी है, 16 GB रैम लगवाई है और एक कीबोर्ड माउस साथ में। कीबोर्ड माउस बेसिक है, धीरे धीरे अपग्रेड करेंगे। स्क्रीन वही यूज़ कर रहा हूँ जो पहले थी, थोड़ा आउट ऑफ बजट चीज़ें इस वजह से। मैं यही कहना चाहूँगा कि मैं थोड़ा सा कंसिस्टेंट नहीं हूँ अपने चैनल पे, सो आई विल मेक श्योर कि मैं दोबारा से चैनल को उठाऊँ और इन फ्यूचर अच्छा कुछ करूँ। सो आप प्लीज़ मेरे साथ जुड़े रहिए। और अभी तक जुड़े रहने के लिए जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उनको थैंक यू कहूँगा दिल से। सो मिलते हैं अगले कुछ दिनों में। कुछ अच्छी वीडियोस आने वाली हैं, सो मेक श्योर टू जस्ट इन्फॉर्म यू बिफोर अपलोडिंग द वीडियो। मैं दिल से थैंक यू बोलना चाहूँगा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, 23 सब्सक्राइबर्स हैं, उनका मैं थैंक यू बोलूँगा। मैं कंसिस्टेंट नहीं हूँ फिर भी जुड़े रहने के लिए, तो मैं आने वाले टाइम में अब और कंसिस्टेंट हो जाऊँगा, आई प्रॉमिस। बट आप ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखें। मेक श्योर जो नए इस वीडियो को देख रहे हैं, मेक श्योर टू सब्सक्राइब माय चैनल एंड क्लिक द बेल आइकन, so you will never miss any update, right? So have a nice day ahead. Thank you so much.